नमस्कार दोस्तों, एक अंतराल के बाद सुरीला संगम आपके समक्ष फिर आ रहा है। मैं अपनी टीम स्मृति, सिद्धार्थ, राजेंद्र और मनीषा आपसे फिर रूबरू हो रहे हैं। हमारा हर सफ़र मधुर गीत और संगीत से लबरेज होता है और आज का भी ये सफ़र एक महान गुमनाम कवि व फिल्मों के गीतकार योगेश गौड़ जी के जीवन और उनके कलम से निकले नायाब मोती जो गीत बनकर आज भी हर दिल को छू लेते हैं, उन पर आधारित है। जो आओ तो प्यार आ जाए, जिंदगी में बाहर आ जाए। तुम जो आओ तो प्यार आ जाए, जिंदगी में बाहर आ जाए। क्या कहूँ तुमसे कह नहीं सकता, बिन तुम्हारे मैं रह नहीं सकता। तुमको घर एक बार आ जाए, जिंदगी में बाहर आ जाए। तुम जो आओ तो प्यार आ जाए, जिंदगी में बाहर आ जाए। आज हम ऐसे गीतकार के बारे में बात करेंगे जो शायद सिनेमा प्रेमियों के लिए बहुत परिचित ना हो, पर वही संगीत प्रेमी उनके खूबसूरत गीतों के दीवाने हैं। अभी आपने जिनका मधुर गीत सुना वो कोई और नहीं, महान गीतकार योगेश गौड़ है, जो उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर से आते हैं। आज हम रूबरू होते हैं गीतकार योगेश के सदाबहार गीतों से। अपने समय के मशहूर फिल्मकार ऋषिकेश मुखर्जी और बासु चैटर्जी के साथ उन्होंने बेहतरीन काम किया है और बहुत सुंदर गीत रचे जो आज भी कानों में मिश्री घोल जाते हैं। हिंदी सिनेमा के पहले सुपरस्टार राजेश खन्ना की फिल्म आनंद का ये प्यारा सा गीत भी उनकी कलम से ही निकला है। कहीं दूर जब दिन ढल जाए, सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए। कहीं दूर जब दिन ढल जाए, सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए। मेरे ख्यालों के आंगन में कोई सपनों के दीप जलाए, दीप जलाए। कहीं दूर जब दिन ढल जाए, सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए। कभी यूं ही जब हुई बोझल सांसें भर आई, बैठे बैठे जब यूं ही आके। कभी यूं ही जब हुई बोझल सांसें भर आई, बैठे बैठे
यूं ही आके कभी मचल के प्यार से चल के छुए कोई मुझे पर नजर ना आए, नजर ना आए। कहीं दूर जब दिन ढल जाए, सांझ की दुल्हन बदन चुराए, चुपके से आए। योगेश जी का जन्म 19 मार्च 1943 में उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में हुआ था। पिता सरकारी मुलाजिम थे। उनकी असमय मृत्यु से उनके ऊपर घर की जिम्मेदारी आ गई। काम की तलाश में मुंबई आए। चचेरे भाई के पास जो काफ़ी सफल थे सिनेमा की दुनिया में, पर काफ़ी मशक्क़त के बाद भी योगेश जी असफल रहे। उनको पहला ब्रेक फिल्म सखी रॉबिन में मिला, जिसमें उनके लिखे हुए 6 गीत थे, जिसमें मन्ना डे द्वारा गाया एक गीत बहुत ही लोकप्रिय हुआ था। उसके बाद से मन्ना डे के साथ उनका रिश्ता काफ़ी आत्मीय हो गया था। कुछ संघर्षों के बाद उन्होंने बेहतरीन गीत सिनेमा जगत को दिए, जिन्हें उत्कृष्ट गायकों ने अपनी सुमधुर आवाज़ दी। ज़िंदगी की पहेली को कितने खूबसूरत तरीके से सुलझा रहे हैं अपने गीत के द्वारा। आप भी सुने। कैसी है पहेली हाय, कभी तो हंसाए कभी रुलाए। जिंदगी कैसी है पहेली हाय, कभी तो हंसाए कभी रुलाए। कभी देखो मन नहीं जागे, पीछे पीछे सपनों के भागे। कभी देखो मन नहीं जागे, पीछे पीछे सपनों के भागे। एक दिन सपनों का राही चला जाए सपनों के आगे कहाँ। जिंदगी कैसी है पहेली हाय, कभी तो हंसाए कभी रुलाए। योगेश सलील चौधरी की उत्तम जोड़ी में कई खूबसूरत गीत रचे। मुंबई में रहते हुए उन्होंने फिल्मों के साथ साथ टीवी धारावाहिकों में भी काम किया। उनके गीत आज भी सुख हो या दुख हर वक्त हमारे बीच रहेंगे, जिन्हें हम वक्त बेवक्त सुनते हैं और सुनते रहेंगे। ख़ासकर जब मॉनसून आने वाला हो तो मुंबई नगरी की बारिश का अपना ही मज़ा है। इस बारिश का मज़ा देता ये गीत पूरी साउथ मुंबई का दर्शन कराता है। ये गीत भला किसे नहीं याद होगा। आप भी मज़ा लें इस बारिश का। अमिताभ बच्चन और मौसमी चटर्जी के साथ योगेश जी को इस गीत के लिए दादा साहेब फाल्के और यश भारती पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
घिर सावन, सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में, लगी कैसी ये लगन, झिम गिर सावन, सुलग सुलग जाए मन, भीगे आज इस मौसम में, लगी कैसी ये लगन, झिम गिर सावन। उन्होंने कहानी, पटकथा, संवाद के बाद कविता, गीत, लेखन सब पर अपना जादू बिखेरा। लखनऊ का साहित्य, संस्कृति, ढांचा और आत्मबल योगेश जी को बेहतरीन कवि और गीतकार का रूप दे गया। आगे आने वाला ये गीत महामारी कोरोना के वक्त सबको बहुत शक्ति, आत्मबल और विश्वास देकर गया। आपकी रूबरू है ये सुंदर गीत। कहाँ तक ये मन को अंधेरे चलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। कहाँ तक ये मन को अंधेरे चलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। कभी सुख कभी दुख यही जिंदगी है, ये पतझड़ का मौसम घड़ी दो घड़ी है, ये पतझड़ का मौसम घड़ी दो घड़ी है। नए फूल कल फिर डगर में खिलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे। योगेश जी के करियर की सफलतम यात्रा सलिल चौधरी के साथ आगे बढ़ी। सलिल दा की कठिन धुनों पर गीत लिखना योगेश जी के लिए एक चुनौती था, पर उन्होंने इसे बखूबी निभाया। इस तरह सलिल दा के मापदंडों पर एक गीतकार कवि बन सका। योगेश जी अपने लेखन से जीवन की मृतृष्णा को भी छू जाते हैं। जीवन की ऊहापोह में इस इंसान जज्बात का ये गीत किसे पसंद ना होगा। इन दोनों दिग्गज कवि और संगीतकार के मेल का ये गीत आप भी सुने। कई बार यूं भी देखा है, ये जो मन किसी मरे था है, मन तोड़ने लगता है। अनजानी प्यास के पीछे, अनजानी आस के पीछे, मन दौड़ने लगता है। कई बार यूं भी देखा है, ये जो मन किसी मरे था है, मन तोड़ने लगता है।
सा फूल चुरा के, रख लो मन में सजा के। कई बार यूं भी देखा है, ये जो मन किसी मारे खा है, मन तोड़ने लगता है। अनजानी प्यास के पीछे, अनजानी आस के पीछे, मन दौड़ने लगता है। योगेश जी के गीत अपनी मधुरता और मिठास से तन मन को भाव विभोर कर देते हैं। इनके गीत इतनी सादगी और शानदार तरीके से लिखे जाते हैं कि आम आदमी इनसे आसानी से जुड़ जाता है और लगता है ये गीत उन्हीं के लिए लिखा गया है। न जाने क्यों होता है जिंदगी के साथ, अचानक ये मन किसी के जाने के बाद करे फिर उसकी याद छोटी छोटी सी बात। न जाने क्यों जो अनजाने पल ढल गए कल, आज वो रंग बदल बदल मन को मचल मचल रहे हैं छल। न जाने क्यों वो अनजाने पल ढल गए कल, आज वो रंग बदल बदल मन को मचल मचल रहे हैं छल। न जाने क्यों वो अनजाने पल सजे बिना मेरे नैनों में, टूटे रे हाय रे सपनों के महल। न जाने क्यों होता है ये जिंदगी के साथ, अचानक ये मन किसी के जाने के बाद करे फिर उसकी याद छोटी छोटी सी बात। न जाने क्यों। योगेश जी ने संगीतकार घरानों के पिता पुत्र जोड़ी संगीतकारों के साथ भी खूब काम किया, जैसे सलिल चौधरी, संजय चौधरी, एस.डी. बर्मन और आर.डी. बर्मन। सचिन दा की फिल्म मिली के लिए लिखा गया ये बेहद खूबसूरत गीत आपकी नज़र है, जिसमें योगेश जी ने ज़िंदगी, प्रेम, आपसी संबंधों को दर्शाते हुए बेहद भावुक और मधुर गीत लिखा है। बड़ी सोनी सोनी है जिंदगी ये जिंदगी, बड़ी सोनी सोनी है जिंदगी ये जिंदगी। मैं खुद से हूँ यहाँ अजनबी अजनबी, बड़ी सोनी सोनी है।
नहीं ये उदासी, दिल मेरा भूले कभी मुस्कुरा कर, दबे पाँव आकर दुख मुझे छूले, न कर मुझसे गम मेरे दिल लगी, ये दिल लगी बड़ी सोनी सोनी है। बेहद खूबसूरत और उत्कृष्ट गीतों के रचयिता योगेश जी की मृत्यु 29 मई 2020 को मुंबई में हुई। उनके निधन पर महान गायिका और स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी ने कहा, दिल को छू लेने वाले गीतों के रचयिता आज नहीं रहे। इनके लिखे कई गीत मैंने गाए हैं, मैं उनको विनम्र श्रद्धांजलि अर्पण करती हूँ। रजनीगंधा महक लिए योगेश जी का ये गीत उनको ही समर्पित। अब आप इस गीत का आनंद लें और मुझे स्मृति, राजेंद्र और सिद्धार्थ को इजाज़त दें। नमस्कार। रजनीगंधा फूल तुम्हारे महके